क्या आपका बच्चा बार-बार सर्दी-जुकाम से परेशान रहता है? बार-बार एंटीबायोटिक्स देने से बचना चाहते हैं? होम्योपैथी बच्चे की इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाने में मदद कर सकती है। फ्रीक्वेंट कोल्ड, कफ और बार-बार फीवर आने की टेंडेंसी को नेचुरली रिड्यूस कर सकती है। ये ट्रीटमेंट बच्चे के पूरे शरीर और उसकी हेल्थ हिस्ट्री को देखकर दिया जाता है। जगदीश होम्योपैथिक क्लिनिक, फिरोजपुर कैंट, पंजाब में बच्चों की बार बार होने वाली सर्दी जुकाम की समस्या के लिए पर्सनलाइज्ड होम्योपैथिक ट्रीटमेंट उपलब्ध है।